وشفعها سلام عليك سلام سلام الخاتم الشريف اور شجدہ شریف سیدہ ورسیہ شریف اتنا بتاؤں گی اس کے بعد سنا کر رہا ہوں دعا کر رہا ہوں جانِ رحمت لا عليهم وعلى المغضوب عليهم وعلى الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وأصحاب سيدنا مولانا وعلى سيدنا وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سامعين دي وقار قبل ہے وقت دعا ہے تمام احباب تشریف لائے آپ تمام آزاد کے مشکور ہیں کہ آپ دور نزدیک سے برطانیہ سے ہارلم سے فرانس سے تشریف لائے ساتھی ہم تمام ساتھی مشکور ہیں دعا کرتے ہیں اللہ آپ کا آنا اپنی بات میں پورے حضور فرمائے اب ناز اسلام کے شاہ صاحب کی خدمت گزارش کرتا ہوں کہ آپ دعا فرمائیں بہت سارے احباب بہت ساری بہنیں بہت سارے دوست بھائی مائی بہنوں بیٹیوں نے کہ ربیع صاحب کو فون کر کے بھی کہا خوش پس نہیں کر میرے بھی کچھ یاد کر تشریف بھی لائے سب آزاد نے دعا کے لیے کہا ہے تو میں قبلہ شاہ صاحب گزارش کروں گا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم يا الهي کرم فرما مصطفی کے واسطے مشکل حل کر سبھی مشکل کشا کے واسطے حسن بصری بلا بیر کے واسطے سید شمس و دین اور سید محمد غوث شاہ مبارک حضرت معروف شاہ کے واسطے شاہ سلیمان شاہ ہاشم شاہ سید پرزیا کے واسطے سید ابراہیم سید ملک شاہ سید حسن اور غلام شاہ محمد مقتدا کے واسطے سید شاہ چراغ محمد پارسا کے واسطے
मतलाए अनवार वहदत पीर सैयद अबुल कमाल यानी हजरत फारुख शाह बारज़ा के वास्ते सिलसिलानो शाहिया के वास्ते वक्त जिक्रे औलिया होता है रहमत का नुज़ूल या इलाही हो मेरा ये जिक्र नौशाही कबूल माशाल्लाह سقاني الحب كأسات الوصال فقلت لخمرتي نحوي تعالي سعت ومشت لنحوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جنودي فساقي القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا ملتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في خضرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ فمن ذاك الرجال أعطي مثالي لساني خلعة لتراز عزم وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وآتاني سؤالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حالي ولو ألقيت سري في بحار لصار كل غورا في الزوالي ولو ألقيت سري في جبال لدقت واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي ولو ألقيت سري فوق ميد لقام بقدرة المولى تعالي وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي مريدي همتك واشرح وغني وافعل ما تشاء فالاسم عالي مريدي لا تخف الله ربي عطاني رفعة نلت المنالي طبولي في السماء والأرض تبكى وشاؤوس السعادة قد بلالي بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد سفالي نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى صرت كتبا ونلت السعد من مولى الموالي رجالي في هواجرهم صيام وفي ظلم الليالي كاللؤالي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال مريدي لا تخف واش فإني عظم قاتل عند القتال أنا الجيلي محيي الدين اسمي وعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمقدى مقامي وأقدامي على أنوق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العلم الكمال سامي عزيز وقال شيخ من الباق فرطة المتيجة تاري هذا آيات الله कलमा शरीफ दो शरीफ और यासीन शरीफ और अल्लाह ताला के मासूम भी बात पढ़े गए हैं इन तमाम कोशिशात को मिल करते हैं और गुजारिश करते हैं कि ये साथियों ने
दुआ के लिए कहा है, उनकी दुआ फरमाएँ। बेखसूस भाई हैं उस्मान साहब की, उनको कैंसर है, उनकी दुआ फरमाएँ। अल्लाह से अता फरमाएँ, बीमार हैं वो, उनकी दुआ फरमाएँ। और साथ साथ जान वाला के कारोबार के लिए, उनके वादा से बच्चे जाने के लिए, और बाकी जितने भी अखबार वो दराज से तशरीफ लाए हैं, जिन्हें दुआ के लिए कहा है, जो जो मकासद हैं, उन तमाम पे दुआ की जाएगी जो मैंने तशरीफ लाई हैं उनके लिए। और बेखसूस हमेशा सुदाश करूँगा लबी साहब के शहजादी के लिए, और हर साहब शहजादी के लिए दुआ फरमाएँ। और हमारे वाला जाकर साहब नशाई होगी, बात होगी, उनकी दुआ फरमाए, अल्लाह से भी कामला जाता फरमाए। كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا اليك يا اله العالمين جو كلمات طيبات فاطمات مباركه اولاد ولائف ذكر اذكار صدقات جاریہ اله العالمين اور محفل مباركه ان سب نیکیوں کا اجر و ثواب जो कुछ मदारिस में बच्चे पढ़ रहे हैं और दीनी काम हज़रत पीर साहब क़िबला की सरपरस्ती में हो रहे हैं, मालिक करीम उन तमाम दुरूस दीनिया का और उन तमाम दीनी सिलसिलों का अजर व सवाब अपनी शान करीमी के मुताबिक हमें अता फरमा। हुज़ूर नबी करीम रऊफुर रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम की बारगाह अक़दस व अनवर में हदिया पेश करते हैं, मालिक अपनी शान के मुताबिक आपको इसका अजर अता फरमा। या इलाहा अलमीन नबी करीम अलैहिस्सलाम के वसीला जलीला से तमाम अंबिया इकराम रसूल अज़ाम अलैहिस्सलाम की ज़वात कुदसिया के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अहले बैत पाक पंच तन पाक जनाब हज़रत सय्यदा खातून जन्नत आपकी आपके साहबज़ादगान हज़रात हसनैन करीमैन के लिए, तमाम उम्महातुल मोमिनीन के लिए, नबी पाक अलैहिस्सलाम की चारों मीनार के लिए हदिया पेश करते हैं, मालिक कबूल फरमा। नबी पाक अलैहिस्सलाम के चार यार के लिए खुलफाए राशिदीन उनकी ज़वात कुदसिया के लिए हदिया पेश करते हैं, मालिक कबूल फरमा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक हज़रत उमर फारूक हज़रत उस्मान गनी मौला पाक अली मुर्तज़ा शरीफ़ खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम उनके वसीला जलीला से या अल्लाह तमाम सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। आइम्मा अहले बैत पाक के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। आइम्मा मुज्तहिदीन के लिए खास तौर पर इमाम आज़म अबू हनीफा की बारगाह अक़दस में हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। या इलाहा अलआलमीन आइम्मा दीन औलिया किराम तमाम सलासिल आलिया खास तौर पर हुज़ूर ग़ौसुस सक़लैन व ग़ैसुल क़ौनैन शहनशाह बगदाद इमाम औलिया सैयदना इमाम शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी क़ुद्दुस सिर्रहू सामी के लिए हदिया पेश करते हैं, मालिक कबूल फरमा। हज़रत ग़रीब नवाज हज़रत ख्वाजा ख़ाजगान बहाउद्दीन नक्शबंद हज़रत उमर शहाबुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाहि अलैहि अजमईन के लिए हदिया पेश करते हैं, मालिक कबूल फरमा। हुज़ूर ग़ौसुल पाक शहनशाह बगदाद के वसीला से तमाम सिलसिला आलिया क़ादरिया के अकाबिर हज़रत ग़ौसुल पाक के मशाइख़ इकराम में हज़रत मौला पाक अली मुर्तज़ा शेर खुदा से लेकर हज़रत मारूफ़ करखी हज़रत जुनैद बगदादी हज़रत सिरी शक्ति हज़रत जुनैद बगदादी और तमाम औलिया कामिलीन हज़रत अबू सईद मखदूमी हज़रत ग़ौसुल पाक शहनशाह बगदाद आपके तवस्सुल पाक से तमाम औलिया कामिलीन जो शजरा आलिया में हज़रत नौशा गंजबख्श इमामुल औलिया मुजद्दद इस्लाम आप तक और आपसे लेकर हज़रत पीर सैयद अबुल कमाल बर्क नौशाही रहमतुल्लाह अलैह तक इन तमाम सिलसिले आलिया के बुजुर्गों के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। खासतौर पर हज़रत मुजद्दद इस्लाम हज़रत सैयद मोहम्मद नौशाद गंजबख्श क़ादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के लिए हदिया पेश करते हैं, कबूल फरमा। या इलाहा अलआलमीन इन बुजुर्गों और तेरे महबूबों का वास्ता इनके सलासिल से इनके दामन पकड़े हुए और इनके दस्त गिरफ्ता और इनके कदमों से वाबस्ता जो भी दुनिया से इंतकाल कर गए उन सबकी रूहों को इसके सवाब अता फरमा। और इस सिलसिले आलिया नौशाहिया कादरिया के इतने मुंतसबीन मुतवस्सिलीन खुलफा मुरीदीन खिदमतगार मोमिनीन किसी तरह भी चाहत रखने वाले दुनिया से पर्दा कर गए हैं
इन बुजुर्गों का सदका हजरत मुजद्दद इस्लाम गौसे पाक का सदका मालिक करीम उनकी कब्रे मुनव्वर फरमा दे, रोशन फरमा दे। या इलाहा आलमीन हजरत साहिब सिलसिला और इस वक्त सिलसिला आलिया नौशाइया कादरिया के फैजान के कासिम हजरत शेखुल इस्लाम अल मुस्लिमीन हजरत किबला पीर सैयद मारूफ हुसैन शाह साहब आरिफ कादरी नौशाही मद्दज़िल्लहु, या इलाहा आलमीन सेहत व सलामती के साथ आपकी उम्र दराज फरमा, आपका साया अज़मत दराज फरमा। या इलाहा आलमीन आपके तमाम आयज़ा अकरबा उनको सलामती नसीब फरमा, खासतौर पर हमारे माई साहबा के लिए या अल्लाह उनको सेहत व तंदुरुस्ती नसीब फरमा। या इलाहा आलमीन हजरत के साहबजादगान को आपके इस मिशन का या इलाहा आलमीन सही मानों में आपका जानशीन फरमा और दीन इस्लाम का मुजाहिद और नासिर फरमा। या इलाहा आलमीन या इलाहा आलमीन जिन जिन दोस्तों ने अखबा ने मुस्तशदीन ने हज़रत क़िबला से दुआ के लिए कहा, ख़ास तौर पर हज़रत मुफ्ती साहब क़िबला भी जिक्र कर रहे थे, उस्मान साहब जो वेकफील्ड से ताल्लुक़ है और बीमार हैं, मौला करीम उनको सेहत तंदुरुस्ती से, और जिलानी साहब उनके भाई उस्मान साहब तमाम बरदरान उनको सेहत व सलामती या इलाहा आलमीन उनके रिस्क में और फराखी अता फरमा और दीन के कामों में सिलसिले कामों में जिस कदर वो फराख दिली से कोशिश करते हैं मालिक करीम और ज़्यादा इजाफा फरमा। उनके वालिद ग्रामी गुलाम सरवर साहब नौशाही या अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा और या इलाहा आलमीन उनके ख़ानदान को सलामती फरमा। तमाम मुतवस्सिलीन के लिए खैर मांगता हूँ हज़रत नौशे पाक और हज़रत गौसे पाक का सदका वसीला। या इलाहा आलमीन जितने भी आए हैं और जितने अपने घरों में मौजूद हैं, हमारी माएँ बहनें जो दुआ के लिए इसमें अर्ज कर रही हैं और शरीक हैं, या इलाहा आलमीन उन सबको खैर सलामती नसीब फरमा और दीन दुनिया में या इलाहा आलमीन उनको खैर बरकत नसीब फरमा। स्कॉटलैंड से हाजी खुशी मोहम्मद साहब यहाँ मौजूद हैं बुजुर्ग, या इलाहा आलमीन हजरत के खुलफा में और या अल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमा, मालिक करीम उनको सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमा और जितने भी मुतवस्सिलीन खुलफा दूर दराज से सफर करके आए हैं मुरीदीन मुस्तशदीन ब्रेडफोर्ड से ताल्लुक रखने वाले सब खुदाम सब पे अपना फजल करम फरमा। इस सिलसिले के जितने भी उलमा खुतबा मुफ्तियान किराम उफाज कुर्रा और साहब मोहब्बत हैं, या अल्लाह दुआ में शरीक हैं, सब पे अपना फजल करम फरमा, सबकी परेशानियाँ दूर फरमा, सबकी मुश्किलें आसान फरमा, ज़ाहिरी बातनी बीमारियाँ दूर फरमा, बीमारों को शिफाए कामिल नसीब फरमा, सबके दुख दर्द मुसीबतें तकलीफें परेशानियाँ इज़्तिराब दूर फरमा, अपना फजल रहमत सबके शामिल हाल फरमा। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूलल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शरह मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रब शहीद करबला के वास्ते। या इलाहा आलमीन नाजान का वास्ता और या कामिलीन का वास्ता हजरत मुजद्दद इस्लाम का वसीला आमीन। या इलाहा आलमीन हजरत मुजद्दद इस्लाम का वसीला, गौस पाक का वसीला, मौला पाक का वसीला, अली मुर्तजा शेर खुदा का। या इलाहा आलमीन मकबूजा कश्मीर को आज़ादी नसीब फरमा, फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों को आज़ादी नसीब फरमा, या अल्लाह चेचिनिया के मजलूम मुसलमानों को आज़ादी नसीब फरमा, बर्मा के मजलूम मुसलमानों को आज़ादी नसीब फरमा। या अल्लाह शाम में इराक में अफगानिस्तान में पाकिस्तान में दहशत गर्दों ने जो कुछ हाल कर रखा है उम्मत का, मालिक करीम इन मुल्कों को हिफ्ज़ो अमान नसीब फरमा, दहशत गर्दों को बुरा चाहने वालों को नेस्तो नाबूद फरमा। हमारे हुज़ूर गौसे पाक की बस्ती हजरत बगदाद शरीफ या इलाहा आलमीन अब्दुल आबाद का भी खैर फरमा, या अल्लाह मरकज़े इस्लाम है उसकी खैर फरमा, हरमैन तैयबैन की खैर फरमा, मालिक अपना हिफ्ज़ो अमान नसीब फरमा, मालिक करीम अपना हिफ्ज़ो अमान नसीब फरमा, तरीकत के सब सिलसिलों को इलाहा आलमीन अब्दुल आबाद तक इलाहा आलमीन सबद रख और या अल्लाह बाग बहार नसीब फरमा, और बिलखसूस सिलसिला आलिया नौशाइया मालिक करीम इसको अब्दुल आबाद तक ताकि आम क्या तो उसके बाद तक जन्नतों में भी या इलाहा आलमीन इस सिलसिले को बहार अता फरमा। मालिक करीम हजरत पीर साहब क़िबला आपकी औलाद अमजाद को सबको इलाहा आलमीन सेहत तंदुरुस्ती के साथ दराज उम्र अता फरमा, हर खैर का हज़्ज़े वाफ़र नसीब फरमा, सब आने वालों चाहने वालों को खैर बरकत नसीब फरमा और हर गम से महफूज फरमा। या अल्लाह दीन दुनिया की खुशियाँ नसीब फरमा और सलामती और सबात कदम दीन इस्लाम पर नसीब फरमा। मुहम्मद नबी करीम वाल तय्यबीन व सहाबिल हादीन व सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही।
मेरा छोटा पोता मोहम्मद कासम अली वो बीमार है मोहम्मद कासम अली का ना पोता मेरा मोहम्मद कासिम अली के लिए दुआ करते हैं मालिक करीम उसको सेहत तंदुरुस्ती नसीब या अल्लाह मोहम्मद कासिम अली को सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमा और मालिक करीम उनको उनके दादा को उनके सारे खानदान को खैर सलामती नसीब फरमा और ऐलान है तमाम यारान तरीकत और अहबाब मोहब्बत के लिए के जामिया नौशाहिया मरकज जो है रनबल शरीफ में 27 कमरे उसके मुकम्मल हो गए हैं और उसके अंदर क्लासेस का इजरा हजरत पीर साहब कुल्ला इसी सफर मुबारक में फरमा रहे हैं कि इसमें क्लासेस का इजरा होगा इंशाल्लाह और वहाँ दरस निज़ामी और कुरान पाक की तालीम का तो उसके लिए भी सब हजरात दुआ में हम अर्ज कर रहे हैं मालिक करीम उस पर फजल करम फरमा और जामिया नौशाहिया जेलम जामिया नौशाहिया रनमल शरीफ जामिया नौशाहिया चक सवारी और जितने भी दीनी इदारे हैं यहाँ भी चल रहे हैं मालिक करीम उनमें और खैर बरकत नसीब फरमा और उनको दीन इस्लाम के हकीकी मराकज फरमा और यहाँ पीर साहब किबला के फयूज व बरकात और फैज़ान को और इस चश्मे साफी को और ज्यादा हलावत के साथ जारी वसारी फरमा मालिक करीम चार दाम आलम में इसके फैज़ान से दुनिया को मुनव्वर फरमा मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमा सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व असहाबिही व अतबाईही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। हज़रत नौशाह बिन बख्श के दरबार के बिल्कुल करीब 27 कमरे जो हैं वो बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और तब्ते मदानी का इजरा जो है वो इसी सफर में होगा। आप सबसे ये गुजारिश है कि आप उस मरकजी हमारा जो दीनी इदारा होगा उसको साथ आपको दामे दिल में कदम सामने जब कहीं को काम करना चाहिए। अल्लाह ताला आपको तफीक अता फरमाए।